में खांसी की क्रॉनिक मर्ज से बचने के लिए माहौल को गर्दो गुबार, एलर्जी और वेंटिलेशन का निज़ाम मुनासिब बनाएं। इस्तांबुल में ताज़ा हवा की आमदोरफ्त का ख्याल रखें। हवाले से बुरादा या फिर भूसा इस्तेमाल करें। इस्तांबुल में सफाई के निज़ाम को यकीनी बनाएं। पीने वाले पानी में जिंदा चूने का इस्तेमाल करें ताकि जानवरों को कम से कम ठंडा पानी लगे। पानी का दर्जा बिल्कुल नॉर्मल होना चाहिए। गीली और ठंडी जगह से बचाएं। गाय बगाए चूने का स्प्रे करें। अल्ट्रासाउंड के जरिए आपको 40 दिन की प्रेगनेंसी दिखा रहे हैं। वीडियो को लाइक करें एंड शेयर करें। जज़ाकल्लाह।